आज मैं सीआरपीएफ की टाइपिंग का एक मॉक लगाने वाला हूँ। उसमें देखते हैं मेरी स्पीड क्या आती है, एक्यूरेसी क्या आती है। मैं बहुत दिनों बाद एक मॉक लगा रहा हूँ टाइपिंग का। देखते हैं क्या टाइपिंग का टेस्ट दे रहा हूँ, मतलब कि देखते हैं क्या आती है एक्यूरेसी। देखो देखो दोस्तों, ये रिजल्ट आया टाइपिंग का। 10 गलती है ये मेरी। और ये मैं स्क्रॉल करता हूँ इसे, कहाँ गया, ये देखिए आप। इसमें दिखा रहा, मैंने बैक स्पेस नॉट अलाउ कर रखा था। बैक स्पेस 10 गलतियाँ आई हैं इसमें। ये मैं बहुत दिनों बाद कर रहा हूँ, कम से कम 20-25 दिनों बाद कर रहा हूँ मैं टाइपिंग। और मैंने अभी CGL का एग्ज़ाम दिया था, उसमें टाइपिंग दी थी मैंने, तो उसके बाद कर रहा हूँ। उसमें तो मैंने 7 मिनट में ही कंप्लीट कर ली थी। यहाँ पे मैंने बैक स्पेस नॉट अलाउ है, इसलिए मैंने थोड़ा धीरे धीरे किया। हो जाएगी मेरी वैसे, यदि हाँ 4 टाइम अभी 1 महीना होगा तो कर लूँगा मैं। उसमें सीआरपीएफ में बैक स्पेस अलाउ नहीं है, तो हो जाएगी मेरी। मतलब कि मैं इतनी एक्यूरेसी ले आऊँगा 1 महीने के अंदर। वैसे आप भी बताना आपकी कितनी एक्यूरेसी आ रही है टाइपिंग में, और कितने मार्क्स आ रहे हैं कमेंट में जो बताना। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको MS ऑफिस पे करके दिखाऊंगा टाइपिंग, ठीक है, जो नेक्स्ट वीडियो डालूंगा। तो इसलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू, बाय बाय।